हुए परिदृश्य का पता चला। रहमत मियां अपने तबाह खेत के किनारे बैठे हैं। हवा सड़े हुए चावल और कीचड़ की बदबू से भारी है। रहमत मियां के झुर्रियों वाले चेहरे से आंसू बह रहे हैं। हर बूंद कठोर धरती में समा रही है। निराशा से खोखली उसकी आंखें पैसे से रहित, आशा से रहित भविष्य को दर्शाती हैं। वह धीरे धीरे अपनी निगाहें विशाल उदासीन आकाश की ओर उठाता है, एक मूक प्रार्थना जो उत्तर कभी नहीं आता। टूटे हुए चावल के डंठल उसके टूटे सपनों के स्मारक के रूप में खड़े हैं, जो प्रकृति के क्रूर हाथ का प्रमाण है।